morning dear friends, once again we'll start with our lecture in electric charges and field. Of course it is electrostatics, first chapter of us, our 12th class. So last lecture we have studied about everything about charging processes, how to charge a body by conduction, how to charge a body by induction, how to charge a body by friction. So that was one technique, and I have explained you how we are charging the body, methods of charging the body. After that we have started with the properties of charge. So first of all we have studied quantum resistance of charge, Q is equal to plus minus A. The charge on the body is integral multiple of number of electrons. So what it means? So body will get charge in the multiples of 1.6, of course magnitude, into 10 raised to minus 19 coulomb. Just multiply by 2, 3.2 into 10 raised to minus 9. Multiply by 3, 4.8 into 10 raised to minus 9. So whatever are the values, total charge, that will be in the multiples of charge of one electron. Because you are knowing that if the body is giving out 3 electrons, so 1.6 into 3, 4.8 into 10 raised to minus 19, that much of positive charge will be developed on the body which is donating the electron. The same way, the body which is accepting that electron, the same charge will be developed on that body. So that we have seen in the last lecture. So we shall study next point. Before that, let me revise those homework. So please try to answer the homework because I think the three problems are given. So you have to give the answers of them. Right now I don't have them with me because directly I wrote on the board, but you may be having that. Okay, so try to get the answers of that. Before that we will solve one more problem on that, so that you will have the idea, and then we'll go further. So if problem number one, if a body donates 3.4 into 10 raised to 8 electrons, what would be the charge? What would be the charge carried by the body? What would be the charge carried by the body? So here you are knowing that electronic charge magnitude 1.6 into 10 raised to minus 19 coulomb. Then what will be the charge? Number of electrons 3.4 into 10 raised to 8. And they are asking Q is equal to question. Body donates electron. Therefore, charge will be of course positive. Charge will be positive. Now, suppose I will write Q, then it will be 3.4 into 10 raised to 8 multiplied by 1.6 into 10 raised to minus 19. So Q will be 5.44 into 10 raised to minus 11 coulomb. So the best way we can write 54.4 into 10 raised to minus 12 coulomb. So you can write it like that, 54.4 will be the answer. So this is the way in which we can solve the problems on quantum resistance of the charge. So I will request you to note down this, possibly you might note down this. Okay, now we'll go further. In the properties of charge, first property we have seen, that is the quantization of charge. The total
total charge of the body is integral multiple of the charge on one electron, electronic charge. So now we will go for second property, additivity of the charge. Property number 2, additivity of the charge. तो ये प्रॉपर्टी में बेटा क्या है, एडिटिविटी ऑफ द चार्ज दैट कैन बी एक्सप्लेन्ड एज, देयर इज नो स्टेटमेंट लाइक दैट, यू मे सी इट फॉलोज डायरेक्ट अलजेब्रिक एडिशन, इट फॉलोज अलजेब्रिक एडिशन. Q1 is equal to 2 coulomb, 2 microcoulomb. Q2 is equal to minus 2 microcoulomb. Q3 is equal to 3 microcoulomb. Then total charge will be Q1 plus Q2 plus Q3. So just like we are doing in the superposition principle, here also we can do the same. How we can do? Q1, it will be 2. Here it will be minus 2 plus 3. So 2 minus 2 is 0, so it will be 3 microcoulomb cube. Total charge will be 3 microcoulomb. So additivity means there is always the addition which will follow the algebraic addition. Means if it is plus charge, then plus, minus, then minus. Addition can be done like that. 1 minus 2 plus 3 minus 4 plus 5, whatever it is there. Total charge will be direct addition. Plus, then plus, minus, then minus. So that was one thing. Now second, third one, I request you to notice down, pause the video and note down. Now third thing regarding the properties of charge, that is, conservation. Conservation of energy you are knowing. Same like that, for charge also, we cannot create a charge, we cannot destroy a charge. Destroy means? So total charge in the universe is always conserved. Total charge is always conserved. The statement is, total charge is always. What it means? Suppose there is a body which is giving one electron. So it will have plus charge. The same time that electron will be taken by some another body and it will be carrying negative charge. Correct? So if it is plus Q and if it is minus Q, then totally it will be 0. Total charge. So whatever is the charge, that will not change. So explanation is that when any body gets a positive charge, then always there exists other body which is having same magnitude of negative charge. Another body carrying same magnitude of negative charge. So lastly, total charge is always constant. Dusra example, suppose
यहाँ पे बॉडी है, इट कैच टू माइक्रोकूलम चार्ज प्लस, इट मीन्स दैट इट हैज गिवन आउट सम इलेक्ट्रॉन्स. देन देयर विल बी अनदर बॉडी इन द विसिनिटी ऑफ दैट व्हिच विल बी एब्सोल्युटली हैविंग माइनस टू माइक्रोकूलम ऑफ चार्ज. सो टोटल चार्ज विल नॉट बी इंक्रीजिंग, विल नॉट बी डिक्रीजिंग, इट विल बी बैलेंस्ड. गेटिंग माई पॉइंट? जस्ट लाइक एनर्जी वी आर कंसिडरिंग, एनर्जी कैन नाइदर बी क्रिएटेड नॉर बी डिस्ट्रॉयड, ओनली वी कैन कन्वर्ट फ्रॉम वन फॉर्म टू अनदर फॉर्म. एनर्जी इज सेम जस्ट लाइक दैट चार्ज ऑल्सो हाँ फ्रॉम वन बॉडी हाँ. सो वी कैन कंस्ट्रक्ट चार्ज कैन नॉट बी क्रिएटेड, कैन नॉट बी डिस्ट्रॉयड, इट कैन बी कन्वर्टेड फ्रॉम वन बॉडी टू अनदर बॉडी, इट कैन बी ट्रांसफर्ड फ्रॉम वन बॉडी टू अनदर बॉडी. द टोटल चार्ज इज कॉन्जर्व. So whenever one body donates electron, there must be another body to accept that electron. For that sake, for that purpose, I have given you the example of bank. Whenever there is a bank, in order for the bank to survive, there must exist a customer which is ready for the loan. Bank has a money, big amount of money. But if there is no customer which is taking the loan, then bank will not be served. And if bank is not there, customer will not be served. In our life, we need a loan. Okay, 99% people, we need a loan. So if there are no banks, no money lenders, then we cannot survive. And if there are no customers, then the lenders will not survive. So it is a link between that. So just this on the same line, on the same note, if the body is carrying some positive charge, then you have to keep in mind there exists another body which is carrying same magnitude but opposite sign of the charge. Getting my point? Okay. That's all about the properties of charge. Now, Beta, we will go for the next point that is very popular and it is very basic of the electrostatics. On the same line, just like we have studied the gravitation, the same line we will study the electrostatic force also. Okay, for that purpose we are having a law which is called as Coulomb's law. So we'll start with Coulomb's law. Coulomb's law states that force of attraction or repulsion between any two charges, because we have seen that like charges attract each other, whereas unlike charges repel each other. That you know. So there is both force of attraction as well as repulsion between the two charges. If the two are positive, then of course there will be repulsion. Two both are negative, then also there will be repulsion. If one is positive, one is negative, then of course there will be attraction. So force of attraction between any two charges, suppose there is a charge Q1, then another charge Q2 separated by distance R. Okay. So force of attraction, you may write force of attraction or repulsion between any two charges, force of attraction or repulsion between any two charges is directly proportional to the product of magnitude of two charges and inversely proportional to the square of the distance between them, and inversely proportional
to the square of the distance between them. So same like gravitation, only here attractive or repulsive, ये आपको ध्यान में रखना है। तो आज यहाँ से हम पूरा कूलम्स को पढ़ेंगे, एक एक उसमें जो बात है वो सब मैं आपको यहाँ पे बताऊँगा, बराबर। तो यू हैव टू फॉलो द गाइडलाइंस व्हाट आई विल टेल यू, एंड पर्टिकुलरली यू हैव टू वॉच द लेक्चर विद लॉट ऑफ कॉन्सेंट्रेशन, दो तीन बार इसको देखो तब आपको ध्यान में आएगा। और ऑफकोर्स आपने ग्रेविटेशन पढ़ा है तो ऑन द सेम नोट ये आएगा, खाली यहाँ पे अट्रैक्टिव अलग आएगा रिपल्सिव अलग आएगा, उसके लिए अट्रैक्टिव मतलब फोर्स दोनों ऐसे रहेंगे तो रिपल्सिव ऐसे रहेंगे। तो ग्रेविटेशन में ओनली अट्रैक्टिव ही पढ़ रहे थे, रिपल्सिव नहीं पढ़ रहे थे, तो यहाँ पे दोनों भी आएंगे। तो इसलिए जो पोजिशन वैक्टर आएगा उनके बीच में अलॉन्ग दैट लाइन वेर द फोर्स विल गो, सो दैट विल बी आर वन टू आर टू वन बोथ। ओके, तो अगर मैंने सपोज ये चार्ज लिया प्लस और ये लिया माइनस, बराबर, कौन सा कौन सा लिया? तो वो अट्रैक्ट करेंगे, दोनों को भी प्लस लिया तो रिपेल करेंगे। तो ये जो फोर्स है अकॉर्डिंग टू कूलम्स लॉ दैट एफ इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्यू वन क्यू टू, द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और रिपल्शन बिटवीन एनी टू चार्जेस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द प्रोडक्ट ऑफ मैग्नीट्यूड ऑफ टू चार्जेस क्यू वन मल्टीप्लाइड बाय क्यू टू, एफ विल बी प्रोपोर्शनल टू क्यू वन मल्टीप्लाइड बाय क्यू टू एंड इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द स्क्वायर ऑफ द डिस्टेंस बिटवीन देम। सो इट इज ऑल्सो फॉर दैट it also follows inverse square law, just like Newton's law of gravitation, it was also the inverse square law, force was inversely proportional to the square of the distance, same way it is also inverse square law, getting my point? So beta f is proportional to q1 q2, of course f will be proportional to 1 by r square also। तो इसको कंबाइन किया है, तो कंबाइन किया है आपको पता है, देयरफॉर f इज प्रोपोर्शनल टू q1 q2 अपॉन r स्क्वायर, f इज प्रोपोर्शनल टू q1 q2 अपॉन r स्क्वायर। अब इसमें क्या आएगा देखो, देयरफॉर आई कैन राइट f इज इक्वल टू 1 बाय 4 पाई एप्सिलॉन नॉट q1 q2 अपॉन r स्क्वायर, this is called as the formula for force acting between the two charges, where epsilon naught is permittivity of air or vacuum, permittivity means so a constant to decide that beech mein jo medium hai na abhi kya hai do charge ke beech mein abhi air hai aur vacuum, okay, तो उसके लिए हम यूज करेंगे एप्सिलॉन नॉट, अगर दूसरा मीडियम है तो उसके लिए आएगा एप्सिलॉन, तो वो बाद में आपको हम सिखाएंगे क्या होगा। और 1 बाय 4 पाई एप्सिलॉन नॉट को टोटली अगर आपने लिया इफ इट गेट ऑल टुगेदर 1 बाय 4 पाई एप्सिलॉन नॉट इट इज कॉल्ड एज के, एंड के इज इक्वल टू 1 बाय 4 पाई एप्सिलॉन नॉट, इसका वैल्यू है 9 × 10⁹, और के का वैल्यू कैसे निकालेंगे, अगर यहाँ पे लिखा तो f इज इक्वल टू k q1 q2 अपॉन r स्क्वायर, और k यहाँ पे लिखा तो f r स्क्वायर अपॉन q1 q2, तो ये आएगा न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलम्ब स्क्वायर। सो जैसे हम g यूज करते थे 6.67 × 10⁻¹¹ न्यूटन मीटर स्क्वायर पर के जी स्क्वायर, तो यहाँ पे आएगा न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलम्ब स्क्वायर। तो यहाँ पे आपको ज़्यादा कुछ उसका एम्फोसाइज करने का जरूरत नहीं है, इसलिए मैं आपको डायरेक्टली को बता दें, दिस इज इम्पॉर्टेंट, इसको नोट डाउन करो, वेरी इंपॉर्टेंट, ये वैल्यू बहुत इंपॉर्टेंट है। के सो आई कैन राइट एफ इज इक्वल टू के क्यू वन क्यू टू अपॉन आर स्क्वायर, ये समझ गया। सो दिस इज कॉल्ड एज द मैग्नीट्यूड ऑफ कूलम्ब्स फोर्स between the two charges. So this is the magnitude of Coulomb's force between the
is the magnitude of Coulomb's force between the two charges. So I suggest you to note this down. हो गया बेटा, लिख लिया, आगे अभी लिखते हैं कूलम्स लॉ इन वेक्टर फॉर्म। इसका वेक्टर फॉर्म याद रखना, क्योंकि प्रॉब्लम सॉल्व करते समय अपन को डायरेक्शन वगैरह सब मालूम होना चाहिए। वी मस्ट नो द डायरेक्शन आल्सो, अदरवाइज देयर विल बी प्रॉब्लम, बिकॉज यहाँ पे दोनों भी है, अट्रैक्शन भी है एज वेल एज रिपल्शन भी। कूलम्स लॉ इन वेक्टर फॉर्म, तो अभी कूलम्स लॉ इन वेक्टर फॉर्म ये सीखना है। तो बेटा क्या करेंगे, अभी यहाँ पे दो चार्जेस लेते हैं, मैं इसका दो फॉर्मेट बना देता हूँ, एक लाइट चार्जेस एक अनलाइट चार्जेस। तो पहले यहाँ पे लाइट चार्जेस देखो, तो यहाँ पर मैं चार्ज लेता हूँ Q1 पॉजिटिव, तो यहाँ ये कहाँ पे है, इसको एक्स बोल सकते हैं, वाई बोल सकते हैं, और ये बनेगा इसका पोजिशन वेक्टर। ये तो आपने सीखा है ग्रेविटी में मैंने आपको सीखा है। दूसरा बनना सपोज यहाँ पे प्लस Q2, तो ये बन जाएगा उसका पोजिशन वेक्टर। इनके बीच में डिस्टेंस क्या आएगा, तो यहाँ पे बेटा दो टाइप के अवेलेबल है ना, ये बन गया, ये ऐसे बन गया, ये ऐसे भी बन सकता है। दूसरा केस ये ऐसा ये ऐसे भी बन सकता है। क्या आपको वेक्टर्स बनाते हैं, ये क्या है हम दिखा देते हैं। सपोज वन के लिए लेता हूँ पोजिशन वेक्टर R1, टू के लिए लेता हूँ पोजिशन वेक्टर R2। तो ये हो गया R1, ये हो गया R2, यहाँ पे भी लेता हूँ R1, यहाँ पे R2, इसको बताओ 1, इसको बताओ 2, इसको बताओ 1, इसको बताओ 2। तो R1 क्या हो जाएगा, पोजिशन वेक्टर Q1, R1 क्या बन जाएगा, पोजिशन वेक्टर ऑफ Q1 बन जाएगा। तो R2 क्या बनेगा, R2 बनेगा बेटा, R2 बनेगा पोजिशन वेक्टर ऑफ Q2। ओके, तो यहाँ पे सिंपल ट्रायंगल लॉ कर दिया, यहाँ पे कैसे ये 1 2 2 जा रहा है, इसको बोलेंगे R1 2। तो R1 2 जस्ट फ्रॉम 1 2 2, और यहाँ पे R2 पर लिखेंगे, R2 कैसे आएगा वो क्या फॉर्म में, फ्रॉम 2 2 1, समझ गए बेटा। ओके, अब यहाँ पे नंबर 1 अगर निकालना है, अभी दोनों भी पॉजिटिव चार्ज है, तो ऑफ कोर्स क्या करेगा, ये दोनों एक दूसरे को रिफ्लेक्ट, मतलब इसको ये रिफ्लेक्ट करेगा कि यहाँ पे जाएगा, और इसको ये रिफ्लेक्ट करेगा कि यहाँ पे जाएगा। तो इसको बोल सकते हैं F21, और इसको बोलते हैं F12, समझ गए बेटा। फिर से इसको रिकॉल करो, ठीक से देखो, तो F12 ऑन 1/2, F12 ऑन 1/2 कैसा फोर्स है, रिपल्सिव, कैसा है रिपल्स। दूसरा क्या आएगा, दूसरा आएगा आपका F21, दूसरा आएगा F21, उसको क्या बोलेंगे बेटा,
उसको जस्ट बोलेंगे ऑन टू बाय वन, ऑन टू बाय वन, ये भी बन जाएगा आपका रिपल्सिव। तो हमने क्या समझा, एक ही टाइम को Q1 को Q2 रिपेल कर रहा है, द सेम टाइम Q1 इज रिपेलिंग Q2, सो ऑन Q2 देयर इज अ फोर्स बाय Q1 रिपल्सिव, ऑन Q1 देयर इज अ फोर्स बाय Q2 दैट इज आल्सो रिपल्सिव। तो पहले लिखेंगे कहते हैं F12, तो पहले लिखते हैं F12, अभी वेक्टर फॉर्म तो मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी आना चाहिए, तो वो कैसे लिखते हैं, वन बाय फोर बाय एप्सिलॉन नॉट, तो उसको डायरेक्ट लिखते हैं वो K Q1 Q2 अपॉन R। अभी देखो F12 ऑन वन बाय टू बराबर, तो वो रिपेल कर रहा है, कहां भी कर रहा है, इस लाइन में कर रहा है ऐसा, तो ये क्या है, तो R21 स्क्वायर इंटू R21 क्या, समझ गए। और अगर अपने को लिखना है F21, तो F21 कैसे लिखेंगे, सिंपल F21 टू बी सेम K Q1 Q2 अपॉन R12 स्क्वायर इंटू R12 क्या, ऐसा क्यों लिखेंगे बेटा, क्योंकि बिकॉज फॉर टू एफ टू वन दैट इज ऑन टू बाय वन रिपल्सिव, तो ये ऐसे रहे ऐसे जाए, तो ये उल्टा आता है, जब वो रिपल्सिव होते हैं प्लस प्लस माइनस माइनस, जब वो रिपल्सिव होते हैं तो ये ऐसे आया, समझ गए। ओके, तो अभी अगर मैंने आर टू वन लिखा तो मेरे को मालूम है अभी आर वन प्लस सॉरी आर आर वन प्लस आर वन टू इज इक्वल टू आर टू बराबर, यहाँ पे लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, आर वन प्लस आर वन टू ट्रायंगल लॉ इज इक्वल टू आर टू, सो ऑफ कोर्स आर वन टू क्या आएगा, आर टू माइनस आर वन आएगा, तो आर वन टू मेरा क्या आएगा, आर वन टू आर टू माइनस आर, और आर टू वन अगर मैंने लिखा तो आएगा आर वन माइनस आर टू, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट, क्या आएगा आर वन टू आएगा आर टू माइनस आर वन, और आर टू वन आएगा आर वन माइनस आर टू, ये कैसे आएगा, इसको ऐड करो, इसको ऐसे ऐड करो कि साइक्लिक ऑर्डर आना चाहिए, तो यहाँ पर वो एक दो पूरा साइक्लिक ऑर्डर बन गया, उसके अपोजिट साइक्लिक ऑर्डर में ये, तो ये रिजल्ट बन जाएगा आर टू, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा आर वन प्लस आर वन टू इज इक्वल टू आर टू, देयरफॉर आर टू आर वन टू इज इक्वल टू आर टू माइनस आर वन, द सेम वे यहाँ पे क्या आएगा आर वन सॉरी आर टू प्लस आर टू वन इज इक्वल टू आर वन, सो आर टू वन बी आर वन माइनस आर, सो आई होप यू हैव अंडरस्टूड। अभी इसी को ये कर देखना है, आपको मालूम है यूनिट वेक्टर ए क्या इज इक्वल टू वेक्टर ए अपॉन इट्स मैग्नीट्यूड, तो अगर इसको वेक्टर फॉर्म में लिखना है तो हम कैसे लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं एफ वन टू इज इक्वल टू के क्यू वन क्यू टू अपॉन आर टू वन स्क्वेयर इंटू, अभी आर टू वन अपॉन मैग्नीट्यूड ऑफ आर टू, अब ये मैग्नीट्यूड ये मैग्नीट्यूड ये क्या बन सकता है, क्यों बन सकता है, तो अगर आपको वेक्टर के फॉर्मेट में लिखना है यूनिट वेक्टर के नहीं, तो ये आएगा क्यूब, लेकिन प्रोपोर्शनलिटी इनवर्स स्क्वायर ही रहेगा, तो अगर क्या लिखेगा तो यहाँ पर स्क्वायर लिखेगा, अगर वेक्टर लिखा तो यहाँ पर लिखेगा क्यूब, लेकिन अगेन इट फॉलोज इनवर्स स्क्वायर प्रोपोर्शनलिटी ओनली, वहाँ पर खाली हमने एडजस्ट किया उसको, जो यूनिट वेक्टर था उसको हमने रिप्लेस किया किससे, रेगुलर अपने वेक्टर से रिप्लेस किया, तो बाकी कुछ चेंज नहीं हुआ, सो ये आपको ध्यान में रखना। वैसे ये कैसे बन जाएगा, आर टू वन सॉरी एफ टू वन के क्यू वन क्यू टू अपॉन आर वन टू
ऐसे भी इसको लिखते हैं। तो आई होप यू हैव अंडरस्टूड। इसको लिख देता हूँ बेसिकली यूनिट वेक्टर इज इक्वल टू गिवन वेक्टर अपॉन इट्स मैग्नीट्यूड। तो आई होप यू हैव अंडरस्टूड। तो जब कोई जब कभी आपके दोनों भी चार्ज लाइक रहेंगे प्लस प्लस और माइनस माइनस देन वी विल गेट दिस सिनेरियो। आई सजेस्ट यू टू नोट दिस डाउन। हो गया बेटा ठीक। अभी ऐसे ही लेकिन वन प्लस एंड वन माइनस इसको फिर से सब देखते उस पर बाकी सब लिखने का जरूरत नहीं क्योंकि अभी मैंने आपको एक्सप्लेन किया है खाली में वो कैसे आया क्या है। आई विल ट्राई टू एक्सप्लेन दैट। तो बेटा यहाँ पे मैंने अभी लिया ए प्लस ए माइनस अभी लेते हैं वन प्लस एंड वन माइनस। तो यहाँ पे प्लस क्यू उनको जोड़ देते हैं डिस्टेंस तो बात देखेंगे क्या जोड़ना है। ऑफ कोर्स ये मेरा बन जाएगा आर वन पोजिशन वेक्टर ऑफ क्यू वन आर टू बन जाएगा पोजिशन वेक्टर ऑफ क्यू। आपको क्या मालूम है अगर मैंने ऐसे लिखा कि मैंने आपको विकल्प दिया था आर वन आर टू आर वन पर अगर मैंने ऐसे लिखा आर वन आर टू एंड आर टू ये तो बताइए आर वन टू आर टू माइनस आर एंड आर टू वन आर वन माइनस आर। तो इसमें क्या हो जाएगा तो बेटा ऑफ कोर्स यहाँ पे and q2 is minus q1 is plus and q2 is minus so f12 on q1 on 1 by 2 lekin kya ho jayega attractive kaise aayega yahan pe aisa is definition f और दूसरा अगर होता है f 21 तो क्या बन जाएगा क्या बन जाएगा ऑन 2 बाय 1 ऑन 2 बाय 1 ये बनेगा एट्रैक्टिव। तो अभी हमने रिकर्सिव सीखा अभी एट्रैक्टिव तो क्या बन जाएगा वो हम सीखते हैं। ओके उसके लिए फिर से लिख देते हैं ये तो बन गया समझ में आपको। तो पहले लिख लेते हैं f12 पहले लिख लेते हैं f12 k q1 q2 अपॉन अभी देखिए f12 कहाँ जा रहा है ऐसे जा रहा है r1 तो यहाँ पे r21 नहीं लिख रहे r12 कैसे है ग्रेविटेशन का सेम है ग्रेविटेशन में ये केस हमने पढ़ा था क्योंकि दो एट्रैक्टिव थे तो यहाँ पे ज़्यादा आपको पढ़ने के लिए कुछ दिक्कत नहीं है। ये हो जाएगा आर टू क्या नहीं तो उसको अलग लिख सकते आप वैसे अभी आपको सिखाया f12 इज इक्वल टू के q1 q2 अपॉन r12 q into r12 बेटर। तो ये कैसे रिलेशन आएगा ऐसे रिलेशन सेकेंड f21 भी वैसे जाएंगे आप लिख सकते हो उसको f21 के q1 q2 अपॉन r21 स्क्वायर इंटू r21 क्या वो कैसे बन जाएगा f21 इज
equal to k q1 q2 upon r21 q into r21 vector. ऐसे भी कर सकते हैं. So I hope you have understood that. So in this way we can write about the force. So in general, आप लिख सकते हो F इज इक्वल टू K Q1 Q2 अपॉन R स्क्वायर इनटू R कैप. ये जनरल मेथड जनरल एट्रैक्टिव और रिपल्स बराबर. सो दिस इज द जनरल स्टेटमेंट. और आप लिख सकते हो F K Q1 Q2 अपॉन R क्यूब इनटू वेक्टर R. यहाँ पे आर क्या क्या बन जाएगा, पोजिशन है, तो आर वेक्टर क्या बन जाएगा, रेगुलर वेक्टर आर. तो ये आपको ध्यान में रखना है. कोई भी टू चार्जेस है, इफ दे आर लाइक दे विल रिपेल ईच अदर एट दैट पॉइंट. इफ यू आर टेकिंग एफ वन टू देन यू हैव टू टेक आर टू वन. यू आर टेकिंग एफ टू वन देन यू हैव टू टेक आर वन टू फॉर लाइक चार्जेस प्लस प्लस और माइनस माइनस. ओके नहीं तो अभी अगर वो अनलाइक चार्जेस है प्लस माइनस और माइनस प्लस तो उसमें इफ यू आर यूजिंग एफ वन टू देन यू विल टेक आर ऑल्सो आर वन टू एंड इफ यू आर टेकिंग एफ टू वन यू विल टेक आर ऑल्सो आर टू वन. गेटिंग माई पॉइंट? ओके. सो दैट्स ऑल अबाउट द कूलम्स पर न्यूटन फॉर्म. और थोड़ा सा भी इसका प्रॉपर्टी भी जान लेते हैं. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. ओके तो पहले हम प्रॉपर्टी देखते हैं. प्रॉपर्टी में पहला क्या आएगा आपका, पहला आएगा आपका ऐसा लिखते नहीं है, ऐसे डिस्कस करते हैं. पहला प्रॉपर्टी आपका क्या आएगा, द फोर्स इज अट्रैक्टिव एज वेल एज रिपल्सिव ऑफ बोथ नेचर, अट्रैक्टिव एज वेल एज रिपल्सिव. ओके द स्ट्रेंथ ऑफ द फोर्स ओके डिपेंड्स on what we are dealing with. In gravity we were dealing with massive bodies, that force was different. This force is different because this force is dealing with small charges. Getting my point? And charge you are going. Okay. So this one is quite different than the gravitational force. But there was one example, one problem to compare between Coulomb's law and Newton's law. So वहाँ पर हो सकता है कि दो बॉडीज हैं, दो बॉडीज हैं, इसका मास m है, इसका भी मास m है, इसका चार्ज q है, इसका चार्ज q. सपोज ए प्लस है माइनस है, तो इसके बीच में दोनों भी फोर्स हो सकते हैं, ग्रेविटेशन और इलेक्ट्रोस्टैटिक. सेम है, दो इलेक्ट्रॉन है, दो इलेक्ट्रॉन के बीच में भी कूलम्स फोर्स लिख सकते हैं. तो जनरल हम कुछ कुछ केसेस लेते हैं. केस वन, दो इलेक्ट्रॉन है, कूलम्स एंड ग्रेविटेशनल फोर्स बिटवीन इलेक्ट्रॉन. कूलम्स लॉ कैसे लिखेंगे, एफ इज इक्वल टू के ई स्क्वायर अपॉन आर स्क्वायर. एंड यू लिखेंगे एफ ई बनेगा, एफ जी कैसे बनेगा, जी एम ई स्क्वायर अपॉन आर स्क्वायर. अगर प्रोटॉन है, केस टू, हाँ ये क्या बनेगा, ये बनेगा अट्रैक्टिव, हाँ ये बन जाएगा आपका अट्रैक्टिव, ये इक्वल्स इसको बोलेंगे हम अट्रैक्टिव क्योंकि वो ग्रेविटेशन है.
और दो इलेक्ट्रॉन है तो माइनस माइनस और एक दूसरे को रिपेल करेंगे तो ये क्या हो जाएगा बेटा रिपल्स। बराबर ये भी बन जाएगा रिपल्स, ये भी क्या बन जाएगा रिपल्स। लेकिन ग्रेविटेशनल फोर्स अलग बन जाएगा, ग्रेविटेशनल फोर्स बन जाएगा जी एम पी स्क्वायर अपॉन आर स्क्वायर, जी एम पी स्क्वायर अपॉन आर स्क्वायर, ये बन जाएगा एट्रैक्टिव। तो अभी आपने देखा तो ये सेम रहता है, ये और ये आपका सेम है, लेकिन मास ऑफ इलेक्ट्रॉन एंड मास ऑफ प्रोटॉन इज डिफरेंट। तो एक्चुअली ये प्रॉब्लम का पार्ट है, ऐसे सिखा रहा हूँ, बहुत बहुत बार स्टूडेंट को ये कंफ्यूजन होता है, हाँ सर पूरा थ्योरी ही बताते हैं प्रॉब्लम नहीं बताते, बहुत सारे बच्चों का कंप्लेन नहीं ऐसे बोलते, उनको लगता है मैं प्रॉब्लम नहीं लेता, लेकिन मैं प्रॉब्लम को ऐसे कन्वर्ट कर देता हूँ कि वो आपका एक केस बन जाए। तो मेरे हाथ में से कभी लिखना चालू करूँ मैं केस वन केस टू, तो बेटा आपको ध्यान में रखना है ये केसेस दे आर देयर फॉर सॉल्विंग ऑफ प्रॉब्लम्स, तो थोड़ा आपके पास आपके सामने से भी कुछ तो आना चाहिए। तो ठीक है, आई एम नॉट ब्लेमिंग यू, लेकिन ये बोलना ज़रूरी है मैं क्या कर रहा हूँ क्या दे रहा हूँ ये भी आपको मालूम होना चाहिए, हाँ जिनको समझना है वो समझ चुके हो। ओके बेटा ठीक है, अभी अभी ये जो है केस पर अपन आज के केस पर अपन आज के, सो वी कैन से दैट इम्पोर्टेंट कूलम्स फोर्स बिटवीन टू प्रोटॉन्स और टू इलेक्ट्रॉन्स, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कूलम्स फोर्स बिटवीन टू प्रोटॉन्स और टू इलेक्ट्रॉन्स इज ऑफ सेम मैग्नीट्यूड एंड ऑलवेज रिपल्सिव। कूलम्स फोर्स बिटवीन टू प्रोटॉन्स और टू इलेक्ट्रॉन्स इज ऑफ सेम मैग्नीट्यूड बट ऑलवेज रिपल्स, बट मास ऑफ प्रोटॉन इज 1836 टाइम्स मास ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, मीन्स प्रोटॉन इज मच मोर हेवियर दैन इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन इज much more heavier than electron, therefore gravitational force between two protons is much more stronger than gravitational force between two electrons। देखो प्रोटॉन्स का मास ज़्यादा है तो एम पी स्क्वायर ज़्यादा आएगा, क्योंकि एम ई एम पी इज 1836 टाइम्स एम ई, तो एम ई स्क्वायर आपने लिया और एम पी स्क्वायर लिया तो एम पी स्क्वायर कितना बन जाएगा 1836 ब्रैकेट स्क्वायर इंटू एम ई स्क्वायर, तो ये ज़्यादा वैल्यू बन जाएगा ना एम ई से, तो एफ
Fg for proton is very much greater than Fg for two electrons. So this is very much important. I will suggest you to note this down. हो गया बेटा, अभी हम थोड़ा आगे जाते हैं। अभी आगे जाने के लिए दोनों भी लाइक चार्जेस के प्लस प्लस माइनस प्लस। अभी इफ दे आर आपको अपोजिट प्लस माइनस माइनस प्लस तो वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। तो एफ ये और ये भी एक दूसरे को अपोजिट। तो वेक्टर एफ वन टू इज ऑलवेज माइनस एफ टू। ओके, तो फोर्स ऑन वन बाय टू and force on 2 by 1, they have always have the same magnitude, but also always have the opposite direction. That you have to keep in mind. Magnitude is same like that, direction opposite. So I hope you have understood what I mean to say. Abhi thoda sa aage jaate hain. Aur yahan pe superposition principle jaise humne ग्रेविटेशन में किया था यहाँ पे लिख देते हैं सुपर पोजिशन प्रिंसिपल। तो सुपर पोजिशन प्रिंसिपल में क्या आएगा? तो सुपर पोजिशन प्रिंसिपल में यह आएगा कि द सम ऑफ ऑल फोर्सेस विल बी योर नेट फोर्स पॉइंट एफ नेट। क्या सकता है एफ वन प्लस एफ टू प्लस एफ थ्री वेक्टर एडिशन ऑफ ऑल द फोर्सेस। नेट फोर्स इक्वल टू वेक्टर एडिशन ऑफ ऑल द फोर्सेस। बराबर। तो भी इसके ऊपर थोड़ा सा एक्सरसाइज बराबर। तो पहले चार्ज के कॉन्फ़िगरेशन से चलते हैं। दो चार्ज के, ओके ठीक। फोर्स ऑन ए कैसे लिखेंगे?
F A is equal to K 2 into 2 into 10 plus 2 A minus 12 or minus 6 minus 6 minus 12 समझ में आया डायरेक्टली क्या है अपॉन 1 स्क्वायर अपॉन 1 ये कितना आएगा F A 2 to the 4 4K into 10 plus 2 minus 12 और डायरेक्शन आएगा टूवर्ड्स बी समझ गए फोर्स ऑन बी टूवर्ड्स बी मतलब अटैक करेगा ना बी ए को अटैक करेगा अपनी तरफ फोर्स ऑन बी तो बेटा फोर्स ऑन बी कैसे आएगा एफ बी के सेम सबसे So, FB is equal to OB then 4K to minus 12 towards AI. बराबर समझने के लिए आपको समझना है तो इस पॉइंट को फोर्स ऑन ए दिस विल बी दिस फोर्स ऑन ए बाय और ये मिलेगा आपको फोर्स ऑन बी समझ गए अभी दूसरा प्रॉब्लम इसके ऊपर आता है फाइंड द पॉइंट एट विच रिजल्टेंट फोर्स रिजल्ट मतलब नेट फोर्स नेट फोर्स का मतलब क्या है टोटल फोर्स दैट इज फोर्स एक्टिंग ऑन ए एज वेल एज फोर्स एक्टिंग ऑन बी एडिशन ऑफ दैट मस्ट बी जीरो तो मेरे को एक मालूम है एक समझ में आया कि जितना एफ ए उतना ही एफ बी है बराबर तो एक पॉइंट ऐसा ले लेते हैं वहां पे क्योंकि दो पॉइंट हो गया दो डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट पे हमने कैलकुलेट किया तो यहाँ पे बीच में आने ऐसा एक पॉइंट लेंगे अभी दो दोनों भी सेम है बराबर तो ऐसा एक पॉइंट लेना चाहिए उस पॉइंट को एफ ए प्लस एफ बी जीरो है ओके तो उसके लिए क्या करेंगे यहाँ पे सपोज वो पॉइंट यहाँ पे सपोज उसको बोलते हैं पी तो ये डिस्टेंस कितना आएगा सपोज एक्स आया तो ये आएगा वन माइनस एक्स कैसे लिखेंगे एफ ए मैग्नीट्यूड विद बी एफ पी नेट फोर्स जीरो आने के लिए मैग्नीट्यूड ऑफ एफ ए एंड मैग्नीट्यूड ऑफ एफ बी आपका सेम होना चाहिए तो अभी क्या लिखेंगे means that k into 2 into 2 into 10 to the minus 12 ये तो आपका पूरा हो जाएगा upon x square which will be equal to k 2 into 2 into 10 to the minus 12 upon 1 minus x bracket बन गया तो पहले मैंने क्या किया इनको मैंने एक के लिया ये तो इन दिस वे वी कैन फाइंड आउट वैल्यू ऑफ एक्स यहाँ पे तो अपन को मालूम है कि दोनों भी सेम है तो एग्जैक्टली उनके मिडल पॉइंट पे एक्स आएगा हाफ मीटर आएगा एक्स विल बी कमिंग हाफ मीटर सो दैट द रिजल्टेंट फोर्स टू विल बी जीरो तो आई सजेस्ट यू टू गो दिस नाउ इसके बाद हम जाते हैं प्रॉब्लम नंबर टू की प्रॉब्लम नंबर टू एकदम सिंपल है अगेन थ्री चार्जेस
1 microcoulomb, 2 microcoulomb, और अभी 1 microcoulomb लेते हैं, ये प्लस, ये माइनस, और ये प्लस 1 microcoulomb, इसको बोलते हैं ए, इसको बोलते हैं बी, इसको बोलते हैं सी, ये 1 centimeter लेते हैं। अपन को क्या क्या कैलकुलेट करना है, बहुत कैलकुलेट, फाइंड रिजल्टेंट फोर्स, कहां कहां फाइंड करना है रिजल्टेंट फोर्स आपको, नंबर वन एट ए, नंबर टू एट बी, नंबर थ्री एट सी, एंड नंबर फोर सेंट्रोइड एट ओ। अभी यहाँ पे चार्जेस अलग अलग है, तो फोर्स रिपल्सिव भी आ सकता है, अट्रैक्टिव भी आ सकता है, तो वो जैसे ग्रेविटेशन को हमने सीखा था, सब टाइम वो जीरो वगैरह नहीं आएगा सेंटर पे और तो सेंटर पे, है ना, तो वो आपको देखेंगे, ठीक है। तो एक एक पहले हम करके दिखाते हैं, तो मैं क्या करता हूँ, पहले आपको हर एक का डायरेक्शन कैसे आएगा वो आपको बता देता हूँ, ओके, बाद में यू कैन डायरेक्टली कैलकुलेट हाउ इट विल कम, बराबर। तो बेटा नंबर वन लिख लेते हैं यहाँ पे, तो यहां से चार्ज करता हूं, ओके। तो पहले लिखते हैं ए, ए पे ये प्लस है, ये माइनस है, तो बी ए को अट्रैक्ट करते हैं, बराबर, तो यहां पे बी विल अट्रैक्ट, this will be f on a by b, हाँ, और c a को repel करेगा, this will be f on a by c, लेकिन दोनों का magnitude same रहेगा, क्योंकि ये भी one है, ये भी one है, ये भी one है, खाली इसका ये minus है, प्लस, तो उनका मैग्नीट्यूड सेम है, तो यहां पे क्या हो जाएगा, मैग्नीट्यूड ऑफ एफ ए सी इज इक्वल टू मैग्नीट्यूड ऑफ एफ ए बी, तब उनके बीच में कितना एंगल है, तो देखो ये मेरा इक्विलेटरल ट्रायंगल है, तो ये मेरा एंगल आएगा 60, मतलब ये आएगा 60, तो ऑफ कोर्स ये कितना आएगा 120, तो अभी इसका रिजल्ट कर लिया आपने, ट्रायंगल लॉ का पैरेललोग्राम लॉ कंप्लीट करके यू कैन गेट द वैल्यू, समझ गए, ओके, हिंट तो आपको पूरा दे दिया है। अभी जाते हैं सेकंड, तो सेकंड के लिए क्या है, ऑन बी, तो बी के लिए अभी बी को ए क्या करेगा, ऑफ कोर्स अट्रैक्ट करेगा, बराबर, और बी को सी भी अट्रैक्ट करेगा, तो ये आएगा एफ बी सी, ये आएगा एफ बी ए, बीच में आएगा कितना आएगा 60 डिग्री, और यहां पे भी क्या हो जाएगा, एफ बी सी मैग्नीट्यूड इज इक्वल टू एफ बी ए, बराबर, समझ गए, इसको भी करो। तीसरा है एफ सी कितना है, वो भी तीसरा यहां पर सी, सी को कैसे रहता है, यहां से ये रिपेल करेगा सी, बराबर, और यहां से ये अट्रैक्ट करेगा, तो एफ सी ए, एफ सी बी, ओके, और मेरे को मालूम है ये एंगल 60 है, तो एंगल है 120, तो यहां पे भी आप इसको जोड़ के पैरेललोग्राम लॉ बना के कर सकते हैं, तो हर एक सिचुएशन में मैं आपको रिजल्टेंट फाइंड करके देता हूँ, यहाँ पे कैसे आएगा, ये ऐसे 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 आएगा, और रिजल्टेंट यहाँ पे, इस केस में ये ऐसे आएगा, ये ऐसे आएगा, रिजल्टेंट आपका यहाँ पे आएगा, और इस केस में ये ऐसे आएगा, ये ऐसे आएगा, रिजल्टेंट कहीं तो भी यहाँ पे। अभी इम्पोर्टेंट बात ये है,
अगर मैंने फोर्थ वन लिया कि सेंटर, तो अभी सेंटर पे कैसे आएगा? सेंटर पे लिखने के लिए आपको क्या याद रखना है? एट को कंसीडर यूनिट पॉजिटिव चार्ज, नहीं तो आप लिख नहीं सकते ना, सेंटर को कोई चार्ज ही नहीं है, बराबर। तो हमने उसको रखने का है सेंटर पे, प्लस वन, प्लस वन का चार्ज रखने का, प्लस ही रखने का, क्योंकि ये एक दिस इज द टेक्निक, ऑलवेज यू हैव टू कीप प्लस नॉट माइनस, ओके। तो कंसीडर यूनिट पॉजिटिव चार्ज एट सेंटर, कंसीडर यूनिट पॉजिटिव चार्ज एट सेंटर। तो अभी क्या हो जाएगा, ये पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव है, ये इसको रिप्लेस करेगा, एफ ओ सी, इसको ओ बोलते हैं, ये पॉजिटिव, ये पॉजिटिव, बराबर, ये उसको रिप्लेस करेगा, एफ ओ ए, और ये निगेटिव, ये पॉजिटिव, ये इसको एड करेगा, एफ ओ डी। और यहां पे अगर देखा तो ये आपको मालूम है कितना है डिस्टेंस, मीडियन है, तो ये डिस्टेंस आपको मालूम है, तो ये डिस्टेंस अगर मालूम है तो आप देख सकते हो नीचे ज्यादा फोर्स है, ऊपर कम फोर्स है, लेकिन उसका मैग्नीट्यूड भी देखना पड़ेगा, मोस्टली ये फोर्स नीचे आए। सो आई होप यू हैव अंडरस्टूड दैट, प्लीज नोट दिस डाउन, एंड टुमारो आई विल बी एक्सपेक्टिंग द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन, सो नोट दिस डाउन फास्ट। हो गया, अभी आ जाता हूँ होमवर्क के लिए, और भी देता हूँ प्रॉब्लम थ्री, अभी होमवर्क के लिए देता हूँ, तो ये आपका आज का कंप्लीट होना चाहिए, ओके। प्रॉब्लम थ्री, दिस इज ओवर, सेम इक्विलेटरल मैग्नेट है, 2 माइक्रोकूलम, -2 माइक्रोकूलम, -2 माइक्रोकूलम, resultant force at
A comma B comma C comma D and O. Understood better? So I think that is much more sufficient. आपको थोड़ा सा हिंट देता हूँ पहले प्रॉब्लम में प्लस टू एंड माइनस टू सो क्यू विल अट्रैक्ट पी तो यहाँ पे ये फोर्स इस डायरेक्शन में आर माइनस पी प्लस आर भी ऑल्सो अट्रैक्ट तो ये फोर्स इधर आएगा ये फोर्स दोनों का आपको निकालना पड़ेगा क्यू के लिए भी सेम पी क्यू को अट्रैक्ट करेंगे तो इस डायरेक्शन में आर और क्यू सेम है ये रिपेयर ये नीचे वाले डायरेक्शन उन दोनों का रिजल्ट निकाल सकते अभी आर के लिए क्या हम लोग ये पॉजिटिव मतलब ये अनलाइक चार्ज अट्रैक्ट तो इसको अपने तरफ अट्रैक्ट करेंगे रिपेयर करेंगे समझ गए ओ के लिए यहाँ पर पॉजिटिव निगेटिव अट्रैक्ट ऊपर पॉजिटिव पॉजिटिव रिपेयर यहाँ पे पॉजिटिव निगेटिव अट्रैक्ट ऐसा ये बन गया पहला प्रॉब्लम दूसरे के लिए क्या ये पॉजिटिव रिपेयर ये पॉजिटिव ये निगेटिव अट्रैक्ट एक यहाँ पे एक यहाँ बराबर और इसमें एंगल देना पड़ेगा ना सपोज ये है 45 नहीं 60 अरे 60 से भी नीचे होगा
problems on Coulomb's law. So finding the net force, okay, at any point for the given different diagrams, what to do for that. So everything we have completed here. So I request you to solve these problems, make your practice, because once you will start practicing, इसका अगर आप प्रैक्टिस करोगे, जितना करोगे उतना थोड़ा है, तो ग्रेविटेशन का जैसे कि आपने की है प्रैक्टिस, वैसे ही आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक का प्रैक्टिस भी करना पड़ेगा. एंड इट्स वेरी सिंपल. यहाँ पे और ग्रेविटेशन में डिफरेंस क्या है, यहाँ पे आपको खाली ध्यान में रखना है पॉजिटिव है या निगेटिव. दो पॉजिटिव है तो दोनों के बीच में रिपल्सिव, दोनों निगेटिव है रिपल्सिव, एक पॉजिटिव एक निगेटिव अट्रैक्टिव. वो लाइन ऑफ एक्शन कहाँ रहेगा वो आपको ध्यान में रखना पड़ेगा. तो उसके हिसाब से हम रिजल्टेंट कहाँ पे निकालेंगे वो भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा. तो इसके लिए भी 1 2 3 4 आंसर आपका आना चाहिए. इसके लिए भी 1 2 3 एट सी निकालना चाहिए ना, तो बाकी निकालने का जरूरत है. और यहाँ पे 1 2 3 4 ये 5. सो हियर यू गेट 5 आंसर्स, हियर यू गेट 1 आंसर एंड हियर यू गेट 3 आंसर्स. ओके, सो दिस इज द वे इन विच we can go for Coulomb's law and the problems which are based on Coulomb's law. जैसे मैंने आपको बताया था कि और भी सब प्रॉब्लम है, विल बी लर्निंग देम इन द टुमारोज लेक्चर. सो अगेन थैंक्स फॉर वॉचिंग द लेक्चर. टुमारो अगेन वी विल कम अप विथ कंटिन्यूएशन ऑफ दिस. सो टिल दैट स्टे होम, स्टे सेफ and stay tuned with physics. Thank you, thanks a lot. Happy learning. Thank you. Bye-bye.